अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब ठीक हैं। तक यूट्यूबर की तरफ से एक दफ़ा फिर एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर। मेरा आज का शौक़ हुआ जी पूरा, जिसके मुझे काफ़ी देर से इंतज़ार था कि मुझे ये परिंदे बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। अब मेरी पसंदीदा कबूतर आए हैं तो वो देखते हैं, चलते हैं जी किस तरह के हैं। तो आज की वीडियो
like, comment and share.